हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शौकत और आज मैं दिखाने जा रहा हूँ मोदी केयर का सोल फ्लेवर प्योर हनी विद तुलसी। ये हनी तुलसी विंटर मौसम का जो कफ, कोल्ड, थ्रोट इन्फेक्शन, ये सब के लिए, टॉन्सिलाइटिस, ये सब के लिए सबसे बेस्ट है। ये मोदी केयर कंपनी का प्रोडक्ट है। आप इसमें मोदी केयर का लोगो देख सकते हैं। ये आपको किसी स्टोर में नहीं मिलेगा, आपको मोदी केयर शॉप जाके लेना होगा। और ये पूरी तरह से सील किया हुआ है। इसका नाम है सोल फ्लेवर्स प्योर हनी विद तुलसी। मोदी केयर का ये जो हनी वो सबसे प्योर है, सबसे बेस्ट है। मार्केट में बहुत तरह सा हनी मिलते हैं, ज़्यादातर अडल्टरेट होते हैं, उसमें शक्कर या गुड़ या मोलासेस मिला हुआ होता है। लेकिन ये मोदी केयर का प्योर हनी है, जिसे आप बच्चे या बूढ़े या एडल्ट कोई भी ले सकते हैं। छोटे बच्चे से बुजुर्ग आदमी तक ये ले सकते हैं। इसमें जो तुलसी दिया हुआ है ये खास करके कफ एंड कोल्ड की इस सीज़न के लिए स्पेशलिटी है, जो कि ठंडे वेदर में सर्दी होना, खांसी होना, गला बैठना, ये सब के लिए ये सोल फ्लेवर तुलसी सबसे बढ़िया प्रोडक्ट है। ये मोदी केयर का बेहतरीन ब्रांड है। इसका जो MRP है 395, लेकिन जो भी मोदी केयर का डीलर होगा उसे आप कम दाम से ले सकते हैं। और ये आपको सिर्फ मोदी केयर शॉप में ही मिलेगा। मार्केट में ये प्रोडक्ट आपको कहीं नहीं मिलेगा। जो लोग मोदी केयर का डिस्ट्रीब्यूटर है, आप उन लोग के पास जाके ये हनी को लेने की कोशिश कीजिए, तो आपको पूरी तरह से प्योर हनी मिलेगा। इसका जो कॉम्पोजिशन में लिखा हुआ है, हनी, मधु, तुलसी, तुलसी लीव एक्सट्रैक्ट, हनी टेंड्स टू crystallize, it can be liquefied by placing it warm water। और इसको डू नॉट रेफ्रिजरेट, यानी इसको फ्रिज में मत रखे। इस चीज़ को, हनी को फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। इसको आप ऐसे ही घर की किसी कूल प्लेस में रखिए। तो फ्रेंड्स, आपको दिन में 2 बार 1 या 2 चम्मच करके हनी लेना है। 1 और 2 स्पूनफुल हनी आपको लेना है 1 से 2 बार। अगर छोटे बच्चे लोग हो तो 1 चम्मच करके 2 बार, और अगर एडल्ट हो, बड़े आदमी हो, तो आपको 2 चम्मच करके 2 बार हनी आपको लेना होगा। अब गरम चाय के साथ भी ये मिला के खा सकते हैं, उसे भी बहुत अच्छा मदद मिलेगा। तो आप सुबह नींद से उठने के बाद खाली पेट भी ये हनी ले सकते हैं। एडल्ट लोग हो तो 2 चम्मच करके, या बच्चा हो, चिल्ड्रन हो, तो 1 चम्मच करके 1 से 2 बार। जिसको बहुत ही ज़्यादा सर्दी, खांसी, ठंडा का प्रॉब्लम हो तो इसे 2 बार लेना होगा। और अगर इससे कुछ कम हो या बहुत ही छोटे बच्चे हो तो आप उसे 1 चम्मच करके 2 बार दे सकते हैं। और इसके बारे में अगर और भी कुछ जानना चाहते हैं, खास करके इसकी प्योरिटी बारे में बहुत सारे सवाल उठाए जाते हैं, आप एक आसान सा टेस्ट कर सकते हैं। हनी को आप अगर एक छोटे से मैच स्टिक में या छोटी सी एक काठी में कोई भी छोटे से 1 और 2 ड्रॉप हनी लेके उसको अगर आग जलाए तो ये मधु पूरी तरह से जल जाएगा। और अगर इसमें शक्कर मिला हुआ है, शुगर मिला हुआ है, तो ये पूरी तरह से नहीं जलेगा। इसे आप इसका प्योरिटी टेस्ट करके देख सकते हैं, क्योंकि हनी आग लगाने से पूरी तरह से जल जाते हैं।
कोई भी उसका ब्लैक कार्बन नहीं बचता है। ये उसका प्योरिटी का एक आसान टेस्ट है। तो फ्रेंड्स, अगर इसके बारे में और भी कुछ जानना चाहते तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं कोशिश करूँगा आपका सवाल का जवाब देने का। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।